रुको रुको दोस्तों, इस अद्भुत गेम को पूरा देखकर जाना, जिसमें कि कोई भी बंदा इस लटके हुए केले के पेड़ में लगे झंडी को निकाल देगा तो उसे करोड़ों रुपए का घर मिलेगा। और फिर क्या, इतना सुनते ही पूरे गांव के लोग गेम को खेलने लगते हैं। और सबसे पहले ये आदमी आता, लेकिन ये कूदते ही पानी में गिर जाता है। जिसके बाद ये लड़का आता है, लेकिन ये भी गेम से बाहर हो जाता है। लेकिन तभी ये आदमी आता है और गाँव वालों से बोलता है, ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, ये आदमी इस गेम को जीत पाएगा? लेकिन उसे देखने से पहले दुनिया के असली सुपर हीरो हमारे पापा हैं, जो इस बात को मानते हैं। केवल वही इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और जाते जाते कमेंट में आई लव यू पापा जरूर लिखें। लास्ट में ये आदमी गेम जीतकर करोड़ों रुपए का घर जीत जाता है।